आपने अक्सर देखा होगा ट्रक में एक दो टायर ऊपर होते हैं। आखिर ऐसा क्यों होता है, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। सबसे पहले तो ये जो टायर हवा में उठा है इसे ड्रॉप एक्सेल कहते हैं। जब ट्रक में सामान लोड नहीं होता है और ट्रक को टायर की जरूरत नहीं होती है तो तब इस टायर को ऊपर की ओर उठा दिया जाता है। जब ट्रक को ज्यादा सामान उठाने की जरूरत पड़ती है तब इस ड्रॉप एक्सेल का उपयोग किया जाता है, जिससे कि ट्रक में जितना ज्यादा टायर होंगे वजन उतना ही चारों ओर फैल जाएगा। ऐसा करने से टायर जल्दी खराब भी नहीं होता है और टायर लंबे समय तक भी चलता है। जब ट्रक फुल लोड होता है तो फ्रंट एक्सल पर वजन कम करने के लिए इसे नीचे की ओर गिरा दिया जाता है, फिर वह दूसरे टायरों के साथ जमीन पर होते हैं।